हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी। आज हम बात करेंगे ग्रीनलिंगटस बीएम कफ सिरप के बारे में। इसमें टर्ब्यूटालिन सल्फेट एंड ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड पाई जाती है, जो कि फेफड़ों जैसी समस्या, खासकर अस्थमा पेशेंट को जिन्हें बलगम आने में दिक्कत होती है, बलगम को सप्रेस करके बाहर आने में हेल्प करती है। जिन अस्थमा पेशेंट को खांसी से परेशानी ज़्यादा रहती है, सांस लेने में दम फूलने लगता है, ये सिरप लेने पे उनको काफ़ी हेल्प मिलती है। टर्ब्यूटालिन सल्फेट एंड ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड जो ग्रीनलिंगटस बीएम कफ सिरप के नाम से आपके मार्केट में मिलती है।